कैंपफायर कुकिंग अनदर वर्ल्ड का सीजन 2 हमें बहुत जल्द देखने को मिलने वाला है। कौन सी तारीख को रिलीज होगा और हमें हिंदी में कब तक देखने को मिलेगा, आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार, अगर आपको कुकिंग वाइज एनीमे पसंद है तो ये एनीमे आपके लिए ही बने हैं। तो अगर हम इसके सीजन 1 की बात करें तो इसका सीजन 1 हमें 2023 जनवरी में देखने को मिला था, यानी कि आज से तकरीबन 3 साल पहले इसका सीजन 1 हमें देखने को मिला था। तो इसके सीजन 1 में हमें 12 एपिसोड देखने को मिल चुके हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक इसका सीजन 1 वॉच नहीं किया तो आप लोगों को इसका सीजन 1 क्रंची रोल पर हिंदी में देखने को मिल जाएगा, और पूरे 3 साल बाद इसका सीजन 2 भी हमें देखने को मिलने वाला है। तो अगर हम इस एनीमे के कॉन्सेप्ट की बात करें तो इस एनीमे का कॉन्सेप्ट और एनिमेशन भी काफी ज्यादा बेहतरीन है। तो चलो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ के इसका सीजन 2 हमें कब तक देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को स्क्रीन पर एक पोस्टर शो हो रहा होगा जिसमें लिखा है कि कैंपफायर कुकिंग इन अदर वर्ल्ड का सीजन 2 हमें 7 अक्टूबर को देखने को मिलेगा। तो अगर हम इसके सीजन 2 के फाइनल एपिसोड की बात करें तो इसके सीजन 2 में भी हमें 12 एपिसोड ही देखने को मिलेंगे, और अगर हम इसके सीजन 2 की हिंदी डब की बात करें तो वो इसके सीजन 2 के आने के बाद ही हमें पता चलेगी। तो बस ये थी आज की वीडियो। आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।